तो भाई यहाँ देखने आ रहे हैं हम शेरवानी। शुभम साथ में है। इसके पास इसके और पास मैंने ऐसा लगना चाहिए पर देख रहे ये तो ये इसमें कैप कैप पसंद कर लो कोई बढ़िया सा कैप बोल रहे हैं क्या? तेरा सेरा इन्हें क्या बोल रहे हैं शुभम को? सेरा सेरा। अब की बार किराए पर ले रहे भाई, कभी सोच रहे हो? इस बार तुम लगता सकदी काम होगा भाई। पहले भी यहीं से ले गए थे हम तो मॉल। लगदा सकदी वो ब्लैक पजामा कुर्ता पहले भी शुभम ने ही तो बनवा था। ऐसी ही नहीं थी क्या? और शुभम का कलर दूसरा था। शुभम का कलर ये था। पहले जुट्टी बात बना कर खड़ी कर दी थी। आया